हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आपण मैंने देखिपे मुझे गोटे माइक ऑर्डर करी जोटा कि यूट्यूब पर मोर दरकार। तो आपण मैंने जब यूट्यूबर अच्छा गोटे माइक ऑर्डर करने चाहते तो ये माइकटा देखूँ, ये माइकटा जोटा रही ग्रीनरी माइक रही। तो ये प्राइस देखिपे, प्राइस रही से बट यहाँ को ऑर्डर कर 700 रुपीज़ ऑर्डर कर। तो यहाँ को आम देखा अनबॉक्सिंग करवा, देखा यहाँ केमती कौन रही माइकटा। सो चलतु आज वीडियो को आम स्टार्ट करवा। तो ये देखिपे तो यहाँ देखिपे यहाँ ग्रीनर वायरलेस रही माइक्रोफोन रही। तो यहाँ को आपण मैंने यूज करें। बर्तमान भी मु जो माइक रे कहूँ तो यहाँ भी ये माइक ग्रीनर माइकटा। तो माइक रो क्वालिटी रही आपण मैंने देखिपे बेस्ट क्वालिटी माइक रही और प्राइस कम रही 700 रुपीज़। तो देखिपे ये नॉइज कैंसलेशन रही, तार ऊपर रही आपंकर स्विच ऑन ऑफ करने माइक रो ऊपर रही। आठ आप लाइट भी जलियो, ये जो रही है आपण मानकर ओटीजी ऑन करने पड़ो जोड़ा देखिए। तो ये लाइट ऑन करा पड़ो। तो यहाँ भी भल रही है, देखिपे। तो ये आपण मानकर यहाँ को आप लगे फोन रे, ये आपण मानकर लाइट जलियो। तो यहाँ देखिपे यहाँ डिटेल्स रही है, आपण मैंने यहीटा को पढ़ी पारे रेफरेन्स हिसाब से नहीं कि आप केमती यूज कौन करेंगे माइक टू। तो देखिपे यहाँ ता भीतर रही 1 ईयर वारंटी रही भीतर रही। तो यहाँ देखिपे यहाँ ग्रीनर डिटेल्स दे देजी। तो आप